Welcome to Manual Education. Welcome to this video. So, in this video, we are going to discuss legal reasoning, Indian Penal Code, most expected question in the MH Law 80. So, guys, students regularly, regular basis पे पूछते रहते हैं कि कौन से questions Indian Penal Code से आएंगे. So, guys, here is the solution. Before moving ahead, these are the social media handles. You can follow us on Instagram and Facebook. You can join our Telegram channel and WhatsApp group. Guys, don't forget to subscribe our YouTube channel and share this video with your friends so they can get to know ki what are the most expected questions in the MS Law CET. Moving ahead, you can kickstart our preparation with your crash course batches. So you can take that full course and sectional course. Also, you can take the mock test or you can buy books and ebooks. For all that, you have to visit manualeju.com/lawentrance. Also, you can connect with us on a call and WhatsApp on the number 8828581455. So, moving ahead to the question. Question number one, principal, whoever intended to take a dishonestly any movable property out of the possession of any person without that person's consent moves that property. Now, yahan pe kya bola hai? Koi bhi person intending to take dishonestly any movable property, guys, most important part is any movable property. Immovable property koi bhi kisi ke possessions mein se le nahi sakta. Yaad rakho, any person without That person's consent, मतलब जो owner है उसकी consent के अलावा अगर आप उसकी property dishonestly, movable property dishonestly capture करने की try करते हो तो उसको क्या कहेंगे हम लोग? Theft कहेंगे. Immovable property के लिए अलग होगा, यहाँ पे movable property की बात की जा रही है. So only applicable to the movable property. So coming to the fact, guys, यहाँ पर fact क्या बोला है? Ram cuts down a tree on a Pinku's ground. He cuts down the trees on the Pinku's ground and then with the intention of dishonestly taking the tree. Dishonestly taking the tree. This is the most important fact in it because यहाँ पे ये prove होता है कि ये dishonesty है, क्योंकि यहाँ पे अगर clearly ये mention नहीं किया होता dishonesty तो शायद हमारा answer change हो सकता है. तो यहाँ पे क्या बोला है? Dishonestly taking the tree cut of tree cuts of पिंकूस पोजीशन विदाउट पिंकूस कंसेंट. पिंकू के कंसेंट के बिना क्या कर दिया? उसकी जो वो ट्री है वो काट के अपने पोजीशन में राम ने ले ली. चलो, ऑप्शन ए सेज राम कैन बी प्रोसिक्यूटेड फॉर अ थेफ्ट. ओके, राम कैन नॉट बी प्रोसिक्यूटेड फॉर अ थेफ्ट. देखो, यहाँ पे डिसऑनेस्टली बोला हुआ है तो प्रोसिक्यूटेड कैन नॉट बी प्रोसिक्यूटेड वुड नॉट बी द आंसर. कैन बी प्रोसिक्यूटेड फॉर अटेम्प्ट टू थेफ्ट. अटेम्प्ट टू थेफ्ट नहीं बोल सकते क्योंकि थेफ्ट तो पूरा हो चुका. डी, राम हैज नीदर कमिटेड थेफ्ट नॉर अटेम्प्ट टू कमिट अ थेफ्ट. ये भी रॉन्ग है. ऑप्शन ए वुड बी योर करेक्ट आंसर. सो मूविंग टू द नेक्स्ट पॉइंट, प्रिंसिपल, प्रिपरेशन इज नॉट एन ऑफेंस एक्सेप्ट द प्रिपरेशन ऑफ सम स्पेशल ऑफेंसेस. क्या बोला है? प्रिपरेशन इज नॉट एन ऑफेंस. गाइस, प्रिंसिपल को पढ़ते ही समझ में आना चाहिए कि ये क्वेश्चन कहां से आया है. अगर समझो, अभी कभी कभी ऐसा होता है कि कुछ पॉइंट जो होते हैं ना वो सिमिलर होते हैं, तो यहां पर प्रिपरेशन की बात हो रही है. प्रिपरेशन की बात किसमें होगी? आईपीसी में होगी. सो यू वोंट हैव टू लाइक, आपको ये नहीं होना चाहिए कि मुझे नहीं समझ में आ रहा है प्रिंसिपल कहां से है, कनेक्ट नहीं कर पा रहा हूं. ये नहीं होना चाहिए. सिंपली प्रिपरेशन की बात कहां होती है? क्राइम में होती है. ऑफेंस की बात कर रहा है तो इट इज क्वेश्चन फ्रॉम दी आईपीसी. प्रिपरेशन इज नॉट एन ऑफेंस एक्सेप्ट द प्रिपरेशन ऑफ सम स्पेशल ऑफेंसेस. स्पेशल ऑफेंसेस की प्रिपरेशन है तो ही वो क्या होगा? ऑफेंस होगा. अदरवाइज वो ऑफेंस नहीं कंसिडर होगा. प्रिपरेशन को ऑफेंस नहीं कंसिडर करेंगे. फैक्ट, रमेश कीप्स अ पॉइजंड हलवा इन हिज हाउस विशिंग टू किल अ बिनॉय हुम ही इनवाइटेड टू पार्टी एंड टू हुम ही विशेस टू गिव इट अननोन टू रमेश. हिज ओनली सन टेक्स द हलवा एंड डाइज. इन दिस केस रमेश इज लाइबल फॉर मर्डर. ही इज नॉट लाइबल फॉर मर्डर सिंस इट इज द प्रिपरेशन अलोन. He is a liable for culpable homicide and none of the above. Guys, यहाँ पे देखो, यहाँ पे उन्होंने क्या बोला है कि रमेश keeps a poisoned हलवा in his house wishing to kill. Wishing to kill, not certainly उसने वो action complete नहीं की. He is only wishing to kill Binoy whom he invited to party and to whom he wishes to give it unknown to Ramesh. मतलब क्या कि यहाँ पर वो उसको देना है, मतलब उसको बिनोय को खिलाना है और बिनोय को मारना भी है. बट द थिंग इज कि रमेश को वो पता भी नहीं चलना चाहिए, बिनोय को पता भी नहीं चलना चाहिए, बट वो उसको जहर दिलाना चाहता है, जहर देना चाहता है. सिंपली ही वॉन्ट टू किल दी सिंपली बिनोय. नाउ व्हाट हैपन्स इज इन दिस केस, यहां पे सिर्फ प्रिपरेशन है. दिस इज अ परपेट्री एक्ट. ठीक है, ये प्रिपरेशन है. इट्स नॉट अ कंप्लीट ऑफेंस नहीं हुआ, कंप्लीट क्राइम नहीं हुआ. सो यहां पर लाइबल फॉर मर्डर एंड लाइबल फॉर कल्पेबल होमिसाइड दोनों भी एलिमिनेट होते हैं. ऑप्शन बी एंड डी रिमेंस. नाउ नन ऑफ द अबव आ नहीं सकता बिकॉज ऊपर क्या बोला है? ही इज नॉट लाइबल एंड दैट इज करेक्ट. ही इज नॉट लाइबल फॉर द मर्डर सिंस इट इज ओनली द प्रिपरेशन अलोन. सो ऑप्शन बी वुड बी अ करेक्ट आंसर एंड डी वुड गेट एलिमिनेट.
Come to the question number 3. Now, principle, penal laws provide that whoever voluntarily has a carnal intercourse against the order of the nature with any man or a woman shall be punished for a rape. Okay, so यहाँ पर क्या बोला है? Penal laws provide what? What? Whoever voluntarily has a carnal intercourse under the order of nature with any man or a woman, किसी भी man or a woman के साथ कोई भी carnal intercourse, that is a physical intercourse, अगर होता है, so we will call it as a rape. Voluntarily has a carnal intercourse. Very important, guys. यहाँ पे बोला है voluntarily. ठीक है, तो खुद से voluntarily has a carnal intercourse against the order of a nature. Against the order of a nature. That means what? कि that person should not be the human being. ठीक है, तो यहाँ पे वो क्या होगा? Rape consider होगा. So यहाँ पर human being नहीं होगा, तो simply it would be an animal. Simple. चलो ना गाइज, कमेंट करके बताना कि ये सेक्शन क्या है, इसका सेक्शन नंबर मुझे कमेंट में बताना कि इसका सेक्शन नंबर कौन सा है. ओके, रेप का सेक्शन नंबर एंड व्हाट एग्जैक्टली द सब सेक्शन और द सेक्शन फॉर दिस कार्नल इंटरकोर्स विद द अगेंस्ट द ऑर्डर ऑफ द नेचर, तो इसके रिगार्डिंग जो सेक्शन है वो कमेंट बॉक्स में जरूर बताना. नाउ फैक्ट्स, अ पुलिस ऑफिसर फाउंड अ मैन एंगेज इन अ कार्नल इंटरकोर्स विद एन एनिमल. जस्ट मैंने बोला था कि यहां पर अगेंस्ट द ऑर्डर ऑफ अ नेचर बोला है, दैट मीन सेक्शुअल इंटरकोर्स is with the animal. यहाँ पे out of the order of nature है, like जो nature में sex होना चाहिए वो तो human beings के बीच में होना चाहिए, two human beings या फिर two similar type of beings के बीच में हो सकता है, living beings के बीच में हो सकता है, so that would be amounts to a natural sex, but it is not a natural intercourse, it is a out of the nature, out of the order of a nature. So simply it is what? It is with an animal. The police officer arrested the man and produced him before the court. क्या किया police officer ने? Arrested him and produced before him the court. Now what court will decide? Option A, the court will not punish the police officer. Court will not punish the police officer. अब police officer को क्यों भाई punish करना है? Police officer की क्या गलती? चलो ठीक है, ये तो eliminate हो जाता है. Court will punish the police officer. ये भी गलत है. Police officer को क्यों punish करना है? चलो option C and D consider करो. Court will not punish the man for a rape. ये भी गलत. Simply court will punish the man for a rape because it is against the order of the nature. Now, coming to the question number 4, principle, nothing is an offense which is done in exercise of the right of private defense. अगर right of private defense use करते हो under the legal principle, so you are not charged for any offense. Nothing is an offense which is done in a madness. अगर madness में, अगर private defense में, अगर कोई भी आपसे अगर एक offensive thing हो जाती है, that would not amount to the offense. Now, fact, acts under the influence of a madness, attempt to kill a bee. B to save his life kills X. Okay. तो देखो दोनों तरफ से, दोनों पॉइंट से यहां पर ये क्राइम तो नहीं होगा. Now what? X is under the influence of a madness. उसने क्या किया? B को मारने की कोशिश की. But in the private defense, to save his life का मतलब क्या होता है? In the private defense, B ने क्या कर दिया? X को तो मार डाला. Simple. Kill कर दिया. So, option A says, X has not committed an offense because he was a mad. X has not committed an offense because he was a mad. ये तो सही है, but यहाँ पर X के ऊपर तो कोई केस ही नहीं हो सकता ना, because यहाँ पे वो तो mad था, but यहाँ पे कौन मर गया? X ही तो मर गया, तो अभी X को कैसे आप कुछ भी offense के अंदर लाओगे? कुछ नहीं हो सकता उसके regarding तो. तो option A gets eliminated. Option B says B has committed an offense. No, B has not committed an offense because he is under the private defense. Simple. तो यहां पे ये भी एलिमिनेट होता है. ऑप्शन सी सेज बी हैज नॉट कमिटेड एनी ऑफेंसेस. यस, यहां पे बी ने कोई भी ऑफेंस नहीं किया बिकॉज ही इज अंडर द प्राइवेट डिफेंस. एंड ऑप्शन डी सेज एक्स हैज कमिटेड द ऑफेंस ऑफ अटेम्प्ट टू मर्डर. नो, ये भी रॉन्ग हो जाएगा. ऑप्शन सी वुड बी योर करेक्ट आंसर. गाइज डू कमेंट कि प्राइवेट डिफेंस का सेक्शन क्या है, जरूर बताना. और गाइज जितने भी कमेंट करने बोल रहा हूँ, जितने भी सेक्शन रीड करने बोल रहा हूँ या फिर आंसर देने बोल रहा हूँ, वो सारे इंपॉर्टेंट सेक्शन है. डू रिमेंबर दैट एंड डू रिवाइज दैट सेक्शन. नाउ coming to the question number 5, principle, section 34 of Indian Penal Code provides that when a criminal act is done by several persons in furtherance of the common intention of all, each of such person is liable for that act in the same manner as if with
were done by him alone. Simply यहाँ पे section 34 क्या बोलता है कि अगर आप किसी के साथ मिलके उसकी act में, उसकी उस offence के act में, उस crime के act में अगर आप उसकी कुछ भी help करते हो, even आप उसके लिए उसके bodyguard बन के बाहर room के बाहर खड़े भी हो, तो you're involved in the act. So you're involved in that common intention. उसके साथ आप commonly वो intentive वो act कर रहे हो, ये consider किया जाएगा and you will be similarly liable as of that perpetrator of the act. Perpetrator का मतलब होता है जो वो कर रहा है crime, उसके साथ आप भी उतने ही liable रहोगे जितने कि वो आपने ही crime किया हो. जैसा कि वो आपने ही crime किया, इस तरीके से आपको consider किया जाएगा वहाँ पर. चलो fact देखते हैं. Now fact में क्या बोला है? Three vagabonds, Sanjay, Dinesh and Sushil decided to commit burglary in the night. Sushil opened the lock and they broke into rich man's house when entire family was on a pilgrimage. Sanjay had gone to that house earlier in connection with some cleaning job. अब यहाँ पर ये किसी के फैमिली मतलब किसी के घर में घुस गए और वहाँ पर जो संजय था वो पहले ही काम कर चुका था as in a cleaning that like कुछ cleaning का काम करने वहाँ पर गया था. There was only servant lady in the house. यहाँ पर एक सिर्फ servant lady थी. Hearing some sounds from the master bedroom, the servant switched on lights and went up to the room from where she heard the sound. अब यहाँ पर जो मालिक के रूम में जो हो रहा है, मास्टर मतलब जहाँ पे उसका वो जो मालिक था उसका, उसके घर में कुछ ना कुछ हो रहा है, उसके रूम में कुछ ना कुछ हो रहा है, ये सुनकर वो जो मेड है उसने लाइट ऑन किया, जो सर्वेंट है उसने लाइट ऑन किया और उसके रूम में चली गई. नोटिसिंग दैट सर्वेंट वॉज गोइंग टू क्राई फॉर हेल्प, संजय ग्रैब्ड हर एंड कन्वर्टेड हर माउथ विद हिज हैंड एंड ड्रैग्ड हर इनटू द नियर बाय रूम. सिंपली संजय ने क्या किया कि वो सबको बता देगी, तो सिंपली डर के मारे उसने उसको पकड़ लिया और किसी रूम में बंद कर दिया. The other two were collecting whatever they could from the room. अब ये क्या कर रहे हैं, ये सब जितना भी उनको थेफ्ट करना था, चोरी करना था, सब कुछ उठा लिया. When they were ready to go out of the house, they looked for a Sanjay and found him committing a rape on a servant. जब वो संजय को फाइंड ट्राई कर रहे थे बुलाने के लिए, तो वो तो बिजी था गलत काम करने में. They all left the house and the servant reported the matter to the police and identified Sanjay. अब सर्वेंट ने क्या कर दिया, पुलिस को कंप्लेंट कर ली और इसने संजय को आइडेंटिफाई भी कर लिया. सब्सिक्वेंटली ऑल थ्री वर अरेस्टेड इन कनेक्शन विद द ऑफेंसेस ऑफ द हाउस ब्रेकिंग, बर्गलरी एंड रेप. आइडेंटिफाइड द लीगल लायबिलिटी ऑफ द थ्री. देखो गाइस, अब यहां पे क्वेश्चन आता है कि हाउस ब्रेकिंग तो तीनों ने मिलकर की, बर्गलरी भी तीनों ने मिलकर की, ठीक है, बट क्या रेप तीनों ने मिलकर किया, ये यहां पे सवाल है. नाउ ऑप्शन देखो. All three are liable for all offense as there was a common intention to commit the crime. चलो ठीक है, would be the probable answer. Now B, Sanjay will be liable only for a housebreaking and a rape as he did not participate in a burglary. गलत. देखो burglary के लिए तीनों भी offensive है क्योंकि तीनों ने मिलके ये plan किया था, तो यहाँ पर ये option भी eliminate हो जाता है. ऑप्शन सी देखो, only Dinesh and Sushil are liable for a burglary in looting the house and all three will be liable for a housebreaking and rape as they did not stop Sanjay from committing the offence and hence were an accomplice to the offence. This would be the right answer for the question. क्योंकि यहाँ पे ऑप्शन में ये बोला है कि Dinesh and Sushil are liable for the burglary in looting the house. Okay, all three will be liable for a housebreaking. Okay, that is also correct. And rape as they did not stop Sanjay. रेप के लिए भी होंगे, बिकॉज रीजन इज वॉट, दे डिड नॉट स्टॉप हिम. अगर वो इसमें इन्वॉल्व नहीं होना चाहते थे, दे शुड हैव अ स्टॉप टू संजय, संजय को स्टॉप करना चाहिए था, बट उन्होंने नहीं किया, दैट मींस दे आर हेल्पिंग हिम. नाउ यहां पर इसीलिए रेप के लिए भी वो क्या हो जाएंगे, एकम्प्लाइज हो जाएंगे. एकम्प्लाइज का मतलब होता है सिंपली, देखो जब भी चार्जशीट फाइल होती है तो चार्जशीट में क्या होता है कि जॉइंटर्स होते हैं, जिन्होंने भी क्राइम कर दिया उनको भी ऐड कर देते हैं. अब ये एकम्प्लाइज क्यों, क्योंकि यहां पर उनको भी एज एन परपिट्रेटर कंसिडर किया जाएगा बिकॉज दे हैव द सेम कॉमन इंटेंशन एज टू द संजय. सो यहां पर ऑप्शन सी वुड बी द प्रोबेबली करेक्ट आंसर. ऑप्शन डी सेज ओनली संजय विल बी लायबल फॉर अ रेप एज ही वॉज द ओनली वन हु एक्चुअली कमिटेड द ऑफेंसेस. अब देखो यहां पे क्या बोला है कि ओनली संजय विल बी द लायबल फॉर द रेप एज ही वॉज द वन हु एक्चुअली कमिटेड द ऑफेंस. यहां पर सिर्फ संजय ने रेप किया है तो सिर्फ संजय ही रेप के लिए लायबल हो जाएगा. गाइस ये ऑप्शन करेक्ट हो सकता था, बट द रीजन बिहाइंड दिस कि ये करेक्ट नहीं है, यहां पर बाकी के दो जो ऑफेंस है जैसे कि बर्गलरी एंड हाउस ब्रेकिंग, इसके बारे में कोई भी डिस्कशन नहीं है, तो ऑप्शन डी गेट्स एलिमिनेट. नाउ कमिंग टू द ऑप्शन ए एंड सी. अब ए एंड सी में कंफ्यूजन है, हमें एलिमिनेट करना है. व्हाट वी विल डू, ऑल थ्री आर लायबल फॉर द ऑल ऑफेंसेस एज देयर वॉज अ कॉमन इंटेंशन टू कमिट द क्राइम्स. देखो यहां पर कॉमन इंटेंशन टू कमिट द क्राइम जो है वो किसमें था, वो किस लिए था, तो कमिट अ बर्गलरी. देखो क्या बोला है, थ्री वेगाबॉन्ड्स,
संजय, दिनेश एंड सुशील डिसाइडेड टू कमिट द बर्गलरी। तीनों ने मिलकर क्या डिसाइड किया था? बर्गलरी करने का डिसाइड किया था। तो बर्गलरी के अंडर तीनों का कॉमन इंटेंशन था। इन द नाइट सुशील ओपन्ड द लॉक एंड दे ब्रोक इनटू द रिच मैन्स हाउस व्हेन द एंटायर फैमिली वाज ऑन अ पिलग्रिमेज। संजय हैड गॉन टू दैट हाउस। अब यहाँ पे वो सब जो भी लाइट ऑन होता है, फिर वो उसके रूम में जाता है, उसको बंद करता है। ये सब होने के बाद जब संजय ने जब वो जितने भी चीजें थी जो चोरी करनी थी वो सब तो किया, हाउस ब्रेकिंग करना था वो सब तो किया, बट इन दैट केस सुशील एंड दिनेश ने क्या किया, सारी चीजों को कलेक्ट करना शुरू कर दिया। नाउ हियर आल्सो कॉमन इंटेंशन कम, तो बर्गलरी के लिए भी वो लायबल हो गए और हाउस ब्रेकिंग के लिए भी लायबल हो गए। तीसरी चीज यहां पर रेप करते वक्त जब संजय रेप कर रहा था तो उसको रोकना चाहिए था, वो भी उन्होंने नहीं किया। दैट मींस दे आर आल्सो कमिटेड द रेप आल्सो बिकॉज वो एकॉम्प्लाइज हो गए, दे आर इन द कॉमन इंटेंशन विद द संजय। सो इन दैट सेंस यहां पर ऑप्शन सी एंड ए में से अगर ऑप्शन सी को कंसिडर करोगे, ऑप्शन सी में दिनेश एंड सुशील आर लाइबल फॉर अ बर्गलरी एंड लूटिंग द हाउस एंड ऑल थ्री वर लाइबल फॉर अ हाउस ब्रेकिंग। यहाँ पे दिनेश एंड सुशील को, ओनली दिनेश एंड सुशील को बोला है आर लाइबल फॉर द बर्गलरी, बट दिस वुड नॉट बी द करेक्ट बिकॉज ओनली दिनेश एंड सुशील आर नॉट लाइबल फॉर द बर्गलरी। यहाँ पे तीनों ने मिलकर डिसाइड किया था ना, तो ऑप्शन सी गेट्स एलिमिनेट। ऑल्दो इट इज डिफाइंड क्लियरली, बट यहाँ पे एक मिस्टेक है कि ओनली दिनेश एंड सुशील आर लाइबल फॉर द बर्गलरी बोला है, बट अकॉर्डिंगली अगर आप रीड करोगे तो यहाँ पे बर्गलरी सिर्फ दिनेश एंड सुशील ने नहीं की थी, यहाँ पे बर्गलरी तीनों ने मिलकर की थी। तो सिंपली यहाँ पे ऑप्शन सी गेट एलिमिनेट, ऑप्शन ए वुड बी योर करेक्ट आंसर। Okay, coming to the next question, question number 6, legal principle, it is an offense to obstruct a public servant in due discharge of his duty. Agar public servant apni duty kar raha hai, to usko aap rokoge, that would be the offense. The right of the private defense is available to protect one's persons and property. यहाँ पे दो options है, दो sections है, अलग अलग section है, दोनों section को आपको use करना होगा and answer करना होगा. पहला option बोलता है कि यहाँ पहला section बोलता है, मतलब पहला जो provision है वो ये बोलता है कि public servant को रोकोगे तो भी offense है, दूसरा private defense आपका right है, ठीक है. चलो, one's person and property दोनों के लिए fact situation देखो क्या है. Sidhu comes to rescue of his uncle who is sought to be taken into car by some men. कुछ लोग क्या कर रहे थे कि सिद्धू के अंकल को लेके जा रहे थे, सिद्धू क्या किया, सिद्धू हेल्प करने चला गया। इन द प्रोसेस ही कॉजेस अ इंजरी टू सम ऑफ देम। ये प्रोसेस में क्या हुआ कि उसने कुछ लोगों को थोड़ा इंजर कर दिया। लेटर इट टर्न्स आउट दैट द मेन वर पुलिस पर्सन इन प्लेन क्लोथ ट्राइंग टू एनफोर्स अ वारंट अगेंस्ट हिज अंकल। देखो गाइस, यहां पर उस पर्सन को जो है अरेस्ट किया जा रहा था, राइट। सो पुलिस आर डूइंग देयर ड्यूटी, राइट। पुलिस क्या कर रहे थे, ड्यूटी कर रहे थे एंड दे हैव अ वारंट, सो दे आर इन अथॉरिटी, वो अथॉरिटी के अंदर थे और दे आर इन देयर ड्यूटी, दे आर इन देयर ऑब्लिगेटरी ड्यूटी, ऑब्लिगेशन था उनके ऊपर कि दे हैव टू अरेस्ट सिद्धू अंकल। तो अभी यहां पर सिद्धू अंकल, तो यहां पर सिद्धू के अंकल को अरेस्ट करना ये पुलिस की ड्यूटी थी। सो नाउ सिद्धू ने जो किया वो प्राइवेट डिफेंस नहीं हुआ, वो सिंपली हो गया पुलिस ऑफिसर को उनकी ड्यूटी करते वक्त ऑब्स्ट्रक्ट करना। इट इज एन ऑफेंस ऑन द पार्ट ऑफ द सिद्धू। नाउ क्वेश्चन क्या है वो देखते हैं। विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज द मोस्ट अप्रोप्रिएट इन रिलेशन टू द लीगल प्रिंसिपल स्टेटेड अबव। ये जो ऊपर जो लीगल प्रिंसिपल बताया उसके अकॉर्डिंगली कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट होगा। ऑप्शन ए सेज सिद्धू हैज कमिटेड द ऑफेंस ऑफ ऑब्स्ट्रक्टिंग अ पब्लिक सर्वेंट इन ड्यू डिस्चार्ज ऑफ हिज ड्यूटी। दिस माइट बी द करेक्ट आंसर। चलो ऑप्शन बी देखते हैं। सिद्धू हैज नॉट कमिटेड एन ऑफेंस सिंस ही डिड नॉट नो दैट मेन वर फ्रॉम द पुलिस। उसको नहीं पता था कि वो पुलिस थे। चलो ठीक है, दिस वुड बी ऑल्सो द राइट आंसर। ऑप्शन सी सेज सिद्धूज अंकल हैज रजिस्टर्ड द अरेस्ट एंड शुड बी प्रोसीडेड अगेंस्ट। देखो यहाँ पे क्या बोला है, सिद्धूज अंकल हैज रजिस्टर्ड द अरेस्ट एंड शुड बी प्रोसीडेड अगेंस्ट। नहीं, ऐसा तो कुछ भी नहीं हुआ, तो फैक्ट तो हमें ऐसे पता ही नहीं। चलो ऑप्शन डी सेज सिद्धू शुड नॉट हैव अ ट्राइड टू हेल्प हिज अंकल विदाउट एसर्टनिंग द फैक्ट। ये तो मॉरल हो गया, मॉरली हम सोचेंगे नहीं बिकॉज प्रिंसिपल तो दिया हुआ है, हमें प्रिंसिपल के बेस पे सोचना है। ऑप्शन डी गेट्स एलिमिनेट। नाउ कमिंग टू द क्वेश्चन कि बाबा ऑप्शन ए एंड बी में से कौन सा राइट होना चाहिए। पहली बात, ऑप्शन ए में क्या बोला है, सिद्धू हैज कमिटेड द ऑफेंस ऑफ ऑब्स्ट्रक्टिंग द पब्लिक सर्वेंट। चलो अब यहां पर लेटर इट टर्न्स आउट दैट द मेन वर पुलिस पर्सन इन अ प्लेन क्लोथ्स। गाइस डू कंसिडर दिस, प्लेन क्लोथ्स। अब वो जो पुलिस ऑफिसर थे वो अपने नेचुरल जो वो उनकी जो ड्रेस कोड है उस ड्रेस कोड में नहीं थे, वो प्लेन क्लोथ्स में थे। अगर वो प्लेन क्लोथ्स में थे तो सिद्धू को कहां से पता चलेगा कि वो लोग कौन है, अनलेस एंड अंटिल दे शुड शो हिम द वारंट, तभी उसको पता चलता। बट
माइट बी उन्होंने वारंट नहीं दिखाया, बिकॉज लेटर इट टर्न्स आउट टू बी दैट कि वो पुलिस थे वो पता चला, बट तब तक उन्होंने उसको वारंट दिखाया नहीं. नाउ इन दैट केस पुलिस क्या हो गया, पुलिस तो उसको पता ही नहीं था कि ये पुलिस है. ही इज सिंपली डूइंग वॉट हिज ड्यूटी टू सेव हिज अंकल. नाउ वॉट हैपन्स इज इन दैट प्रोसेस, यहाँ पर जो एक सेंटेंस, यहाँ पर जो एक फ्रेज दिया गया इन द प्लेन क्लोज, दैट वुड अमाउंट टू वॉट कि ये प्राइवेट डिफेंस हो जाएगा. सिंपली बिकॉज ही डोंट नो ना, ही डोंट नो एंड ही इज नॉट इंटेंशन टू ऑब्स्ट्रक्ट दैट पुलिस ऑफिसर, बिकॉज ऑब्स्ट्रक्ट करने के लिए उसको पता भी होना चाहिए कि पब्लिक सर्वेंट है. पहली बात तो ये पब्लिक सर्वेंट है, ये उसको पता नहीं ना, पब्लिक सर्वेंट ने उसको बताया कि हम पब्लिक सर्वेंट है, हम पुलिस है, ये भी तो नहीं बताया. तो सिंपली ऑप्शन ए गेट्स एलिमिनेट, ऑप्शन बी इज योर करेक्ट आंसर. सिद्धू हैज कमिटेड नो ऑफेंस. चलो so here, if you want to join a crash course or if you want to start a preparation for the MSCET law, you can directly visit to our center. If you are Mumbai based, you can directly visit to our center. Vasai, Dadar, Andheri, Thane, Borivali and Pune is coming soon. And if you are not a Mumbai based, you can directly join our live classes. So if you like the video, please like it and please share the video, then subscribe it, and thank you for watching the video.